पांडु कहीं का। अब इतना क्यों खुश हो रहा है ये लोग? अबे अखंड चुतियापा हो रहा है भाई इस दुनिया में। अबे यार कौन देख रहा है ये सब वीडियो? भाई एकदम मतलब 100 to 100% मैच कर गया साउंड। अबे मतलब बोलता है ना कि 4 दोस्त अगर मिल जाए कहीं पर तो कोई भी बकचोदी हो, लोग मतलब दोस्त सब एंजॉय कर लेते हैं। वही एंजॉय कर रहा था सब बैठकर।